अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम बीट की तरफ से हम एक दफ़ा फिर हाजिर हैं। आज हम Y7 प्राइम 2019 की अनबॉक्सिंग करेंगे, जो कि Y7 प्राइम 2018 हुआवे का 2018 का सुपर हिट मॉडल रहा है और इसी में अब Y7 प्राइम 2019 मॉडल लॉन्च हुआ है। अब देखते हैं कि इसमें क्या नए फीचर्स हैं। अब हम करते हैं Y7 प्राइम 2019 की अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं कि सेट कैसा है। ये इसका वारंटी कार्ड है। जैसे कि पाकिस्तान में कोई भी सेट लॉन्च होता है उसकी 1 साल वारंटी होती है। ये Y7 प्राइम 2019, इस कलर को अरोरा ब्लू कहते हैं। इसमें डिस्प्ले में जो न्यू चीज़ है वो है कि ड्यू ड्रॉप डिस्प्ले है। जैसे कि आजकल नॉच था, नॉच के बाद अब ड्यू ड्रॉप है। बैक ड्यूल कैमरा है इसका, 16 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। फिंगरप्रिंट है। चार्जिंग वही है, USB टाइप। और माइक है, एक ऊपर माइक है जो कि ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए। एंटी जैक है। देखते हैं कि बॉक्स में क्या क्या, एक्सेसरी में क्या साथ है। एक प्रोटेक्टर है, ग्लास नहीं है, ये पेपर है। और यूज़र गाइड बुक है। पाउच है, सिलिकॉन पाउच। सिम इंजेक्टर है। चार्जर 2 एम्पेयर चार्जर है। ये चार्जिंग केबल है, USB टाइप। और हैंड फ्री भी है। जैसे कि मिड रेंज में आप ओप्पो का, वीवो का फ़ोन देखते हैं या कोई भी लेते हैं, उसमें आपको हैंड फ्री नहीं मिलेगी। हवावे का आप 30 की रेंज में फ़ोन लेंगे, जैसे नया मॉडल आया अभी Y7 प्राइम 2019, इसमें हैंड फ्री भी है। ओप्पो और वीवो के साथ नहीं होती, ये भी है एक फ़ायदा। Y7 प्राइम 2019 का डिस्प्ले साइज़ है 6.2 इंच और ये ऐसे काउंट होगा 6.26 इंच। नॉच ड्यू ड्रॉप डिस्प्ले है। पहले आते थे नॉच डिस्प्ले में, अब ये आ रहे हैं ड्यू ड्रॉप डिस्प्ले में। ड्यू ड्रॉप होगा ये, इसको ड्यू ड्रॉप हम बोलते हैं। इसका फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल है। फ्रंट सिंगल कैमरा होगा 16 मेगापिक्सल में। और बैक इसके 2 कैमरे हैं, 13 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। 13 मेगापिक्सल जो है वो पिक्चर बनाएगा और 2 मेगापिक्सल जो वाइड एंगल के लिए या ब्लर करने के लिए होगा। इसके कैमरे में भी आप पिक्चर चेक कर सकते हैं। 22 मोड्स हैं इसके कैमरे में भी। 22 मोड्स आप ऐसे कह लें कि फूड मोड कह लें इसमें, या आप GPS आपका ऑन है, कोई पिक्चर लेते हैं तो गैलरी में आपका वो पिक्चर की लोकेशन वगैरह आ जाएगी। बाकी इसमें HDR है, फिल्टर्स हैं, वाटरमार्क, AR लेंस है, पैनोरामा फ़ोटोज़ है, ग्रुप फ़ोटोज़ हैं। इसी तरह फ्रंट कैमरे के भी मोड्स हैं। इसके अलावा इसका जो हमने Y7 प्राइम 2019 में जो नया फीचर आया है, जैसा कि पुराना जो Y7 प्राइम 2018 में था उसकी बैटरी थी 3000 mAh, और अब जो लॉन्च हुआ है Y7 प्राइम 2019 मॉडल, इसकी बैटरी है 4000 mAh। अच्छा, 4000 mAh बैटरी में आप इस पर ऑडियो कॉल कर सकते हैं। Y7 प्राइम 2019 की बैटरी है 4000 mAh। 4000 mAh बैटरी का फ़ायदा ये है कि आप इस पर म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं अप टू 103 आवर्स में, और HD वीडियो प्ले बैक हो सकती है आप 22 घंटे तक। और अगर आप ऑडियो कॉल करें तो ऑडियो कॉल आपकी तकरीबन 51 आवर तक चल सकती है इस पर। और अगर आप इस पर इंटरनेट वगैरह यूज़ करते हैं तो वो तकरीबन 13 घंटे तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसकी रैम 3 GB है और 32 GB इसकी मेमोरी है। ये इसकी अबाउट में सारी इसकी स्पेसिफिकेशन है। रैम इसकी 3 GB और 32 GB इसकी रोम है, जिसमें यूज़र के लिए 23.76 GB फ्री स्पेस मिलेगी। ऑपरेटिव Y7 प्राइम 2019 मॉडल ड्यूल सिम में है और इसके ट्रिपल स्लॉट होगी। दोनों सिमें भी आप डाल सकते हैं और SD कार्ड भी डाल सकते हैं।
अच्छा, इसमें जो न्यू चीज़ आई है वो ये है कि Y7 प्राइम 2019 ड्यूल सिम 4G सपोर्टेड होगा। आप इस पे दोनों सिमों में 4G चला सकते हैं। अगर आपने सिम 2 पे 4G एक्टिव करनी है तो सेटिंग में ही आप इसको 4G सिम 2 पे स्विच कर सकते हैं या सिम 1 पे स्विच कर सकते हैं। इसके अलावा फिंगरप्रिंट, इसमें फिंगरप्रिंट भी है, फेस अनलॉक भी है और ऑपरेटिंग सिस्टम वही इसका 8.0 ओरियो और इसका EMUI अपडेट हुआ है 8.2 पे। ये था Y7 प्राइम 2019। ये थी हमारी Y7 प्राइम 2019 की अनबॉक्सिंग वीडियो। आपको बताता चलूँ कि हमारा फेसबुक पेज belzandbeep.glm ज़रूर देखिएगा। आजकल हमारा फेसबुक ऑनलाइन कॉन्टेस्ट चल रहा है, लाइक शेयर कमेंट्स। आप उसमें विन कर सकते हैं। एक स्मार्टफोन है लकी ड्रॉ और बाकी 10 मोबाइल्स हैं, बारफोन्स हैं और उसके अलावा भी काफ़ी इनामात हैं। आप ज़रूर चेक कर लें और शायद आप भी विनर हो सकें। belzandbeep.glm। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।